है पुलिस की आवाज न्यूज, क्राइम का खुलासा। युवा आगाज आवाज आपकी आवाज संगठन सामाजिक संगठन द्वारा मोहारी कला में किया गया रक्तदान कैंप का आयोजन। युवा आगाज आपकी आवाज संगठन द्वारा खनियाधाना जनपद के अंतर्गत आने वाले ग्राम मोहारी कला में एक रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें ग्रामवासियों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया और करीब 20 यूनिट रक्तदान किया गया। आपकी आवाज संगठन का ये 53वां रक्तदान शिविर था, जिसमें युवाओं ने एवं युवतियों ने बढ़ चढ़कर रक्तदान किया। आपकी आवाज संगठन के संरक्षक साकेत पुरोहित ने बताया कि आपकी आवाज संगठन के द्वारा लगातार रक्तदान शिविर लगाए जाते हैं, जिससे कि जिला चिकित्सालय शिवपुरी में रक्त की पूर्ति की जा सके और जरूरतमंद व्यक्ति को तुरंत रक्त प्राप्त हो सके। ऐसे प्रयास आपकी आवाज संगठन द्वारा लगातार किए जाते रहे हैं। लोगों में रक्तदान के प्रति जागरूकता फैलाना आपके संगठन का प्रमुख कार्य है। क्या नाम भैया? जितेंद्र लोधी, जितेंद्र भैया, पहले कभी रक्तदान किया है आपने? नहीं, मैंने सर अभी पहली बार रक्तदान किया है। हमारे दर्शकों को कुछ बोलना चाहेंगे रक्तदान के विषय? बोलना चाहता हूँ। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखं भाग् भवेत्। मतलब मेरी ईश्वर से यही प्रार्थना है। वैसे तो सभी हष्ट-पुष्ट रहें, किसी को रोग ना हो, और यदि मेरा ब्लड किसी गरीब के काम आए तो उससे बड़ा मेरा क्या सौभाग्य है। बस धन्यवाद, यही कहना चाहता हूँ। आपका? गायत्री लोधी। गायत्री, आपने पहले कभी रक्तदान किया है? नहीं। ये पहली बार रक्तदान किया है आपने? कैसा लग रहा है? अच्छा। हमारे दर्शकों को कुछ बोलना चाहेंगे आप? हाँ, और देना चाहिए। सभी को देना चाहिए। हाँ, सभी। उससे कोई प्रॉब्लम तो होती नहीं है? नहीं। क्या नाम भैया आपका? दिनेश लोधी। दिनेश भैया, आपने पहले कभी रक्तदान किया है? नहीं। ये पहली बार रक्तदान किया है आपने? हमारे दर्शकों को कुछ बोलना चाहेंगे आप? हाँ, सबको रक्तदान देना चाहिए, शरीर सुरक्षित रहता है। कोई कमजोरी तो महसूस नहीं हो रही ना? नहीं नहीं। क्या नाम भैया आपका? अनीश लोधी। अनीश भाई, कौन सी बार में दे रहे हैं आप ये रक्तदान? फर्स्ट बार है। पहली बार कर रहे हैं। कैसा लग रहा है? बहुत बढ़िया लग रहा है। हमारे दर्शकों को कुछ बोलना चाहेंगे आप? सबको निकलवाना चाहिए, अच्छी बात है। दूसरों की मदद करना जरूरी है। इससे कोई वीकनेस आती है क्या रक्तदान से? नहीं, कुछ नहीं, बढ़िया है, कुछ नहीं होता।